हेलो फ्रेंड्स, आज हम इसको सीधा करने के बारे में बताएंगे। सबसे पहले हमारे पास एक फ़ोन है जिसमें रिमोट सिस्टम है। यहाँ पे रिमोट सिस्टम है। पहले हम एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है एनी मोट स्मार्ट रिमोट। ये सबसे पहले वाला तो मैं पहले से डाउनलोड कर रखा हूँ। चलिए इसको ओपन करते हैं। ओपन हो रहा है। उसके बाद टीवी, इसमें LG नाम से LG टीवी नाम से उसको सर्च करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट, फिर इसमें इसको नेक्स्ट करेंगे। फिर एक बार ये आएगा, फिर इसको एक बार फिर से नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद हमारा सर्विस रिमोट खुल जाएगा। सर्विस रिमोट खुलने के बाद देखिए फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है और ये सर्विस रिमोट खुल चुका है। तो इसके सामने जाएंगे हम, बस इस पर एक क्लिक करेंगे, LCD पे आ जाएगा। उसके बाद ये रिमोट है हमारा, जिसमें हम पासवर्ड डालेंगे 0413। ये सर्विस मेनू खुल चुका है। इसके बाद हम रिमोट से एक बार ओके करेंगे। उसके बाद नीचे का एरो की लेके आएंगे, एक बार नीचे, फिर नीचे, फिर नीचे, फिर नीचे। ये है मिरर मोड। मिरर मोड पे ये वाला की दबाएंगे। ये ऑन लिख चुका है। उसके बाद हम ओके कर देंगे। उसके बाद हम पावर ऑफ करेंगे और फिर पावर ऑन कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सीधा हो चुका है।